खूबसूरत डीम और सरसबज पहाड़। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए एक बहुत ही खूबसूरत और दिलकश हसीन मनाजर लेकर आए हैं। आप इस वक्त हमारे सामने मौजूद इस खूबसूरत डीम का मंजर देख सकते हैं, जहां दूर दूर तक पीला हुआ पानी और इसके इर्द-गिर्द मौजूद सरसबज पहाड़ इस जगह की खूबसूरती में चार चांद लगा रहे हैं। वाकई कुदरत के कुछ नज़ारे ऐसे होते हैं, इन्हें देखकर इंसान का दिल खुश हो जाता है और ज़हन को एक अजीब सा सुकून मिलता है। एक तरफ ये पुरस्कून और खूबसूरत पानी है और दूसरी तरफ बुलंद सरसबज पहाड़ हैं, जो उस मंजर को और भी दिलकश बना रहे हैं। जब इंसान रोजमर्रा की मसरूफ जिंदगी और शोर शराबे से दूर होकर ऐसी खूबसूरत जगहों पर आता है तो उसे महसूस होता है कि असल सुकून कुदरत के करीब होने में भी है। साफ फजा, खल माहौल, खूबसूरत पहाड़ और पानी का हसीन मंजर इंसान को अपनी तरफ मुतवज्जह कर लेता है। प्यारे दोस्तों, पानी अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है और ये हमारी जिंदगी के लिए बेहद जरूरी है। यही पानी हमारी जमीनों को सरसबज रखता है और जिंदगी को कायम रखने में अहम किरदार अदा करता है। जब हम किसी डीम में इतना वसीआ और खूबसूरत पानी देखते हैं तो कुदरत की सावनात और अल्लाह ताला की नेमतों का एहसास और भी बढ़ जाता है। हमारे इर्द-गिर्द मौजूद ये सरसब्ज पहाड़ भी इस जगह की खूबसूरती के एक मुनफरद अंदाज देते हैं। दूर तक पीली हुई सब्ज रंगत और कुदरती माहौल ऐसा मंजर पेश कर रहा है जिसे इंसान बार बार देखना चाहता है। ऐसे मकामात सिर्फ देखने के लिए ही खूबसूरत नहीं होते, बल्कि इंसान के दिल व दिमाग को ताजगी भी देते हैं। हम सबको चाहिए कि कुदरत की इन खूबसूरत नामतों की कदर करें और ऐसी जगहों को साफ सुथरा रखने की कोशिश करें। जब भी हम किसी खूबसूरत कुदरती मकाम पर जाएं तो वहाँ गंदगी फैलाने से बचें और इस माहौल की हिफाजत करें। लाइक, हेलो, आइए, भी ताकि आने वाले लोग भी इन खूबसूरत मनाजर से लुत्फ अंदोज हो सकें। दोस्तों, हमारे मुल्क में कुदरत ने बहुत सी खूबसूरत जगहें अता की हैं और हमारी इनकी खूबसूरती को दूसरों तक जरूर पहुंचाना चाहिए। आज की इस वीडियो के जरिए हमने भी कोशिश की है